ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ। ସପ୍ତାହର ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ଆମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଉ ଏବଂ ଅନ୍ୟ ଦିନଗୁଡ଼ିକରେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଉ। ଏବେ ଆସ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲୁ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଓପନ୍ ଅଫିସରେ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍କୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ। ଇମ୍ପ୍ରେସ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟରେ ଚିତ୍ର ଏବଂ ଟେକ୍ସଟ ଲଗାଇ ତାହାକୁ ଆହୁରି ଭଲ ଭାବରେ ତିଆରି କରିପାରିବ ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖାଇପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଲାଇନ୍ ଏବଂ ଫିଲିଂ ଟୁଲବାର୍କୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ। ଲାଇନ୍ ଏବଂ ଫିଲିଂ ଟୁଲବାର୍ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଚିତ୍ର ଏବଂ ଛବିକୁ ଫର୍ମାଟ୍ କରିପାରିବ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ତୁମେ ଲାଇନ୍ର କଲର୍କୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ, ଡ୍ରଇଂରେ କଲର୍ ଭରିପାରିବ ଇତ୍ୟାଦି। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ଲାଇଡ୍ ବାର୍ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ କ'ଣ ଅଟେ ଏବଂ ଆମେ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ରେ ତୁମେ ତୁମର ସମସ୍ତ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିପାରିବ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ କାମ କରୁଥାଅ। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ କ'ଣ ଏବଂ ଏହାକୁ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥାଏ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ସ୍ଲାଇଡ୍ ରହିଥାଏ। ତୁମେ ତୁମର ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ଏହି ସ୍ଲାଇଡ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ ପାଇଁ କେତୋଟି ସ୍ଲାଇଡ୍ ନେଇଛ ତାହା ଜାଣିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ଗୋଟିଏ ସ୍ଲାଇଡ୍ରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଯିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ତେବେ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ଯାଇପାରିବ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ମଧ୍ୟ ଓପନ୍ କରିପାରିବ ଏବଂ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଡିଲିଟ୍ କରିପାରିବ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଡିଜାଇନ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍ର ଲେଆଉଟ୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ଏଠାରେ ଲେଆଉଟ୍ର ମାନେ ହେଉଛି ସ୍ଲାଇଡ୍ର ଡିଜାଇନ୍, ଅର୍ଥାତ୍ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ କିପରି ଦେଖାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ କେବଳ ତୁମକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସ୍ଲାଇଡ୍ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜଣାଇଥାଏ ଏବଂ ତୁମେ ତାହାର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ସେହିପରି ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଏହାର ଡିଜାଇନ୍ ବଦଳାଇ ପାରିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ତୁମେ ଏହାର ଲେଆଉଟ୍କୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ରେ ଟେକ୍ସଟ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ରେ ଟେକ୍ସଟ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ଟାଇପ୍ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ଭଳି ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ତୁମେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ମନ ଦେଇ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବଟନ୍ ପାଖକୁ ନିଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାପରେ ସେଠାରେ ଥିବା ଅଲ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅପ୍ସନ୍ ଆସିବ। ତୁମେ ସେଠାରେ ଓପନ୍ ଅଫିସ୍ 4.1.1କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାପରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅପ୍ସନ୍ ରହିଛି,
जेहेतु वर्तमान आमे इंप्रेस फाइल को ओपन करिया पई जाउछु तेनु तुमे एही ठारे ओपन ऑफिस इंप्रेस पाखरे गटिए थरो क्लिक करो जेउ भले वीडियो रे देखा जाय छी तुम आगरे गटिए बॉक्स आसीबो एवं तुमे देखि परिबो सेठारे तीनोटी ऑप्शन रही छी। प्रथम ऑप्शन टी होची एम्प्टी प्रेजेंटेशन एवं एहा किपर होइताय तहार पाखरे देखा जाय छी। एहा को ओपन करिया पई क्रिएट ऑप्शन ऊपर क्लिक करि परिबो एवं द्वितीय ऑप्शन टी होची फ्रॉम टेम्पलेट एवं एहा किपर होइताय ता मध्ये देखि परिबो एथिरे दुईटी ऑप्शन रही छी एहा को क्लिक करि तुमे चेक करि परिबो। एहार अर्थ टेम्पलेट रे जहा रही थाए एवं एहा को ओपन करिया पई क्रिएट ऑप्शन ऊपर क्लिक करि परिबो एवं तृतीय टी होची ओपन एक्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन अर्थात पूर्वरु तुम पाखरे थिवा प्रेजेंटेशन को ओपन करिया पई एवं एहिठारे ओपन करिया पई ऑप्शन रही छी तुमे एहा को क्लिक करी ताहा को ओपन करि परिबो। जेहेतु वर्तमान आमे गोटिए ब्लैंक प्रेजेंटेशन करिया पई जाउछु तेनु एम्प्टी प्रेजेंटेशन ऊपर क्लिक कर एवं ता परे क्रिएट ऑप्शन ऊपर गोटिए थरो क्लिक कर। तुम आगरे इंप्रेस रो फाइल ओपन होई जीवो जेउ भळि तुमे वीडियो रे देखि पारु छो एवं आशा वर्तमान जानिबा आज आमे कौन सिखिबा। आज तुमे चारोटी स्लाइड तयारी करिवो। प्रथम स्लाइड रे तुमे तुम निज विषय रे टाइप करिवो। द्वितीय स्लाइड रे तुमे तुमरो स्कूल विषय रे टाइप करिवो। तृतीय स्लाइड रे तुमे गोटिए ड्राइंग अर्थात चित्र तयारी करिवो एवं चतुर्थ स्लाइड रे तुमको देखा जाइथिया भली गोटिए चित्र तयारी करिवो। ध्यान देबो प्रथम दुईटी स्लाइड टाइटल लेआउट सहित रहिबा आवश्यक एवं अन्य दुईटी स्लाइड ब्लैंक लेआउट रहिबा दरकार कारण तुमको ड्राइंग अर्थात चित्र करिवा पई ब्लैंक स्लाइड आवश्यक अटे। वर्तमान तुम्हें समस्ते स्लाइड लेआउट रे टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं तापरे तुम्हें से ही स्लाइड रे तुम निज विषय रे पांच धाड़ी लेख। जदि किसी असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सीख। वर्तमान स्लाइड रे तुम विषय रे किछि लेखिबा पई प्रथमे टाइटल लेआउट को सिलेक्ट करो जेउ भळी वीडियो रे देखा जाय छी एही भळी टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट करो तापरे एही ठारे टाइटल जगह रे क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो सेठारे ब्लैंक होई जीवो एवं तुम्हें सेही ठारे निज विषय रे किंबा वीडियो रे देखाइ थे भळी एही ठारे किछि टाइटल दे पारिबो जेउ भळी वीडियो रे वर्तमान लेखा आइ छी अबाउट माई सेल्फ तापरे एड टेक्स्ट जगह गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं एही ठारे तुम्हें निज विषय रे लेख। प्रथम लाइन टी लेखिया पई तुम्हें एठार क्लिक करी वीडियो रे देखाइत भली एठार लेखि पारिबो माय नेम इज रोहित एवं द्वितीय लाइन को जीवा पई तुम्हें एंटर बटन को दबाई पारिबो। एहा परे एठे द्वितीय लाइन को लेख जो भली वीडियो रे लेखा जाइछि आई एम इन फिफ्थ क्लास एवं ता परे तृतीय लाइन को जीवा पई आउ थरे एंटर बटन को दबाओ एवं एही ठारे तृतीय लाइन को लेख जेउ भळी वीडियो रे वर्तमान लेखा जाय छी आई स्टडी एट
कंप्यूटर शिक्षा। से भली आउ थरे एंटर बटन तापरे दबाओ एवं चतुर्थ लाइन ले वीडियो रे देखाई थिया भली एही भली आउ गोटे लाइन को लेखो जेउ भली वर्तमान एठारे लेखा जाय छी आई एम 10 इयर्स ओल्ड। तापरे आउ थरे एंटर बटन को दबाओ एवं वीडियो रे देखाई थिया भली आउ गोटे लाइन लेखो जेउ भली वर्तमान लेखा जाय छी I like to play cricket। एही भली भाबरे तुम्हें पांचोटी लाइन लेखि पारिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। कौन तुमे माने समस्ते निजो विषय रे लाइन टाइप करि दिछो? वर्तमान तुमे समस्ते किपरि गोटिए नुआ स्लाइड आनिबो ताहा देखाओ। कौन तुमे कहि पारिबो तुमे किपरि गोटिए नुआ स्लाइड आनिबो? जदि तुमे स्लाइड पेन रे राइट क्लिक करूछो एवं ता परे न्यू स्लाइड लेखा होइतिबा ऑप्शन उपरे क्लिक करूछो तेबे नुआ स्लाइड आसी जिवो। वर्तमान जाओ एवं एही स्लाइड रे तुमर स्कूल विषय रे टाइप करो। जदि तुमको एबे मध्य किछि असुविधा हेउछि तेबे तुमे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान तुम स्कूल विषय रे लेखिवा पई प्रथमे गोटिए नुआ स्लाइड नियो। नुआ स्लाइड नेबा पई प्रथमे स्लाइड पेन उपरे राइट क्लिक करो। तुम आगरे गोटे नुआ बॉक्स आसिबो सेथिरे न्यू स्लाइड लेखाई थिबार तुमे देखि पारिबो ताहाकु गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो गोटे नुआ स्लाइड आसी जाइछि एवं एहा टाइटल स्लाइड सहित आसीछि। वर्तमान एथिरे तुमर स्कूल विषय लेखिबा पई प्रथमे टाइटल पाखकु आसो एवं गोटे थरो क्लिक करो एवं सेहिठारे वीडियो रे देखाई थिया भली तुमे स्कूल विषय लेखिया पई प्रथमे टाइटल दियो जो भली वीडियो रे लेखा जाइछि अबाउट माय स्कूल। ता परे एड टेक्स्ट पाखो को आसो एवं गोटे थरो क्लिक करो एही ठारे तुमर स्कूल विषय लेखि पारिबो जो भली वर्तमान वीडियो रे लेखा जाइछि सेही भली एही ठारे तुमे स्कूल विषय टाइप करि पारिबो पांचोटी लाइन टाइप करि पारिबो। एही भली भाबरे जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एही भली तुमे टाइप करि पारिबो तुम विषय रे एवं तुमर स्कूल विषय रे एठे टाइप करि पारिबो जो भली वीडियो रे वर्तमान लेखा जाइछि टाइप 5 लाइंस योरसेल्फ एंड योर स्कूल। एही भली भाबरे तुमे एठारे टाइप करि पारिबो। कौन तुमे समस्ते तुमर स्कूल विषय रे किछि टाइप करि देलो कि? एबे आसो तृतीय स्लाइड को आनिबा। वर्तमान तुमे समस्ते तृतीय स्लाइड को आनो एवं ताहा को किपरि ब्लैंक स्लाइड करिबो देखाओ। कौन तुमे समस्ते नुआ स्लाइड आनि पारिबो? वर्तमान ड्रॉइंग टूल बार को व्यवहार करी आमे गोटिए चित्र तैयारी करिबा। चित्र तैयारी करिया पई आमको गोटिए ब्लैंक स्लाइड आवश्यक। तुमे ध्यान देबो जेते बले आमे गोटिए नुआ स्लाइड नेउछु ताहा टाइटल स्लाइड सह आसिबो। कौन तुमे जानिछो एमिति काहि कि हैला? एहा एथि पई हैला कारण एहा पूर्वरु तुमे जेतेबेले काम करूथिलो सेतेबेले तुमे टाइटल स्लाइड रो व्यवहार करूथिलो। जेतेबेले तुमे गोटिए पर्टिकुलर लेआउट रे काम करूथिबो एवं ता परे जेतेबेले तुमे गोटिए नुआ स्लाइड नेबो सेतेबेले सेही नुआ स्लाइड
सही भली समान लेआउट रे आसीबो। वर्तमान तुम्हें स्लाइड लेआउट को जाओ एवं ब्लैंक स्लाइड को सिलेक्ट कर। यह द्वारा तुम्हारा नुआ स्लाइड ब्लैंक स्लाइड रे आसीजिबो। तापरे तुम आगरे देखा जाइथिबा चित्र को देख एवं कुह तुम्हें एही चित्र को तैयारी करि परिबो कि नहीं। जदि तुम्हें एही चित्र तैयारी करि परिबो नहीं तेबे एही वीडियो रु एहा को केमिति तैयारी करिबो सिख। वर्तमान स्लाइड रे चित्र आंकिया पई प्रथमे गोटे नुआ स्लाइड नियो जे भली वीडियो रे देखा जाइछि। प्रथमे राइट क्लिक करी न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक कर। गोटे नुआ स्लाइड आसी जिवो तुम्हें देखि परिबो एहा टाइटल स्लाइड सहित अछि। एबे एहा को ब्लैंक स्लाइड करिया पई ब्लैंक स्लाइड ऊपर गोटे थरो क्लिक कर जे भली वीडियो रे देखा जाइछि। तापरे एथिरे चित्र आंकिया पई तुम्हें ड्रॉइंग ऑप्शन को जाओ। तुम्हें ड्रॉइंग टूल बार को जाई स्माइल फेस को गोटे थर क्लिक कर एवं तुम्हारो डाहाण बटन को दबाई रखी एठारे वीडियो रे देखाई थिया भली एही भली चित्रटी आंक। तुम्हें एबे देखि परिबो एहार चारि पाखरे बिंदु रहिछि। जदि एहाकु तुम्हें टाणु छ तुम्हारो बटन को दबाई रखी डाहाण पाख बटन को दबाई रखी तेबे एहाकु छोट किंबा बड़ करि परिबो। एही बिंदु गुड़ी को व्यवहार करी तुम्हें यार साइज को बड़ किंबा छोट करि परिबो। एबे जदि तुम्हारो कर्सर को एही चित्रर बाहर गोटे थर क्लिक करिबो तेबे एही बिंदु गुड़ी को हटि जिवो। एवं जदि याकु पुनर्बार तुम्हें सिलेक्ट करिया पई चाहिबो तुम्हारो चित्र को चित्र ऊपर गोटे थर क्लिक कले एहा पुनर्बार सिलेक्ट होई जिवो। एबे एथिरे परिवर्तन करिया पई प्रथमे एहार आउटलाइन पई तुम्हें आउटलाइन ऑप्शन को जाई विभिन्न प्रकार लाइन ऑप्शन तुम्हें देखि परिबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं गोटे को सिलेक्ट कर। यहा परे एहार थिकनेस को बढ़ेबा पई एठारे अप एरो की को प्रेस कले एहार साइज बढ़ी जिवो तुम्हें देखि परिबो आउटलाइन रो साइज। एवं जदि तुम्हें डाउन एरो की को प्रेस करुछो तुम्हें देखि परिबो एहार साइज कमी जिवो। एहा परे एथिरे कलर देवा पई तुम्हें ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। तापरे एठारे गोटे कलर को सिलेक्ट कर। एहा परे एहा भितरे कलर फिल करिया पई प्रथमे कलर ऑप्शन को जाई ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर। सेठार देखि परिबो विभिन्न प्रकार कलर रो ऑप्शन रहिछि तुम्हें गोटे को सिलेक्ट कर जो भली वर्तमान ग्रेडिएंट को करा जाइछि। तापरे ता पाख ऑप्शन को आसी ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर। देखि परिबो सेठारे विभिन्न प्रकार कलर रहिछि। तुम्हें सेठारे स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तल को करी कलर बाछी परिबो एवं वीडियो रे देखाइते भली गोटे कलर को सिलेक्ट कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो चित्रटी सही कलर को आसी जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हें चित्र आंकी परिबो। वर्तमान तुम्हें आउ थरे गोटे नुआ स्लाइड को केमिति आनिबो देखाओ। तापरे जाओ एवं आगरे दिया जाइथिबा चित्र को देखि सही भली चित्र तुम्हें निजे तैयारी करी देखाओ। जदि किछि असुविधा हेउछि तेबे तुम्हें वीडियो को देख एवं सेथिरु सिख। वर्तमान एठारे आउ गोटे नुआ स्लाइड आनिया पई एवं सेथिरे चित्र आंकिया पई प्रथमे स्लाइड पेन रे राइट क्लिक कर। तापरे सेठारे थिबा न्यू स्लाइड ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो गोटे नुआ स्लाइड आसी जाइछि जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा परे एथिरे चित्र आंकिया पई तुम्हें ड्रॉइंग टूल बार को जाओ एवं शेप्स ऑप्शन को जाई ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर एवं सेठारे क्यूब को सिलेक्ट कर जेहेतु आम को क्यूब आंकबार अछि। एवं एठारे वीडियो रे देखाइथियो भली गोटे क्यूब आंक
एबे एथिरे आउटलाइन को परिवर्तन करिया पई तुमरो कर्सर को आउटलाइन पाखो को नै ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं सेथिरो गोटिए स्टाइल को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। ता परे एहार विड्थ को बढेवा पई अर्थात आउटलाइन को मोटा करिया पई एठार अप एरो की को तुमे प्रेस करी एको बढाई परिबो किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी कमाई परिबो। एहा परे कलर करिया पई हाकु एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को सिलेक्ट करी वीडियो रे देखाई थे भली गोटे कलर को बाछी परिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। ता परे एहा मध्ये रे कलर फिल करिया पई कलर ऑप्शन को जाई गोटे ऑप्शन को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। ता परे एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी तुमे गोटे कलर को बाछी परिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। एवं जदि एथिरे शैडो करिया पई चाहौचो तो शैडो ऑप्शन को क्लिक करी एथिरे शैडो आनी परिबो जेउ भली वर्तमान वीडियो रे देखा जाय छी। एवं याकु हटाया पई सेटर क्लिक करी तुमे ताकु मध्ये हटाई परिबो। आमे आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा तेबे तुमे तुमरो इम्प्रेस रो फाइल को बंद करो। जदि किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान इम्प्रेस रो फाइल को क्लोज किंबा बंद करिया पई तुमे प्रथमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को क्रॉस चिन्ह पाखो को नियो जहाँ को क्लोज बटन कहा जाए ताहा को गोटे थर क्लिक करो। यह द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स आसीबो सेथिरे तीनोटी ऑप्शन लिखा जाइथिबार तुम्हें देखि पारिबो सेव डिस्कार्ड एवं कैंसल। जेहेतु आमे आज यहाँ को सेव करिबा नहीं तेणु तुम्हें डिस्कार्ड ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा फाइल टी क्लोज हो जाइछि। वर्तमान तुम्हें तुम्हारा कंप्यूटर को बंद करो। आज तुम्हें टेक्स्ट टूल एवं ड्राइंग टूल बार रो अभ्यास करिलो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती